नमस्कार मी कोमल आजच्या पहिल्या ब्लॉगची सुरुवात करूया शिर्डी येथील साईबाबांच्या आशीर्वादाने कळसाचे सुंदर दर्शन झाल्यानंतर आम्ही पोहोचलो होतो गावकरी गेटच्या तिथे तिथे आजूबाजूला दुकानं होती आणि मग आम्ही आमचे चप्पल काढून मोबाईल लॉकरमध्ये ठेवून बारा ते एक आरती केली बाबांचे दर्शन घेतले मग मारुतीचे दर्शन घेऊन आम्ही आलो होतो चावडीकडे चावडीकडे महिलांची आणि पुरुषांची वेगळी लाईन होती तिथे मग बाबांचा फोटो होता आतमध्ये मग बाबांचे दर्शन घेऊन विभूती लावून आम्ही चावडीतून निघालो होतो द्वारकामाईकडे तिथे पण लाईन असल्याने तिथे पण थोडासा वेळ लागला दर्शन छान झाले आणि मग गेलो होतो प्रसादालयाकडे तिथे तिकीट काढून आतमध्ये सुसज्ज असा मोठा भरपूर मोठा हॉल आहे आणि तिथे जेवणाची अरेंजमेंट पण खूप छान केलेली सगळे भाविक भक्तजन एकदम मन लावून प्रसादाचा आस्वाद घेत होते आम्हाला पहिल्यांदा शेवयाचा हलवा वाढण्यात आला मग भात मग कोबीची भाजी मटकीची भाजी आणि चपात्या हे सगळं वाढण्यात आलं आम्ही पण अन्नाचा आस्वाद घेऊन जेवणाचा आस्वाद घेऊन पुढे निघालो होतो खूप छान वाटले जेवण साईबाबांचा छान मूर्ती दिसली तिथे पण बाप्पाचा आशीर्वाद घेतला आणि निघालो साईधाम तीर्थ पार्ककडे तिकडे गेल्यावर छोट्यांचे चारशे तीस रुपये तिकीट आहे आणि मोठ्यांचे पाचशे बारा तिकीट आहे तिथे चार मूवीज दाखवल्या जातात पहिला होता साईबाबांचा दुसरा होता लंका दहन तर तिथे थ्री डी फिल्म होती थ्री डी गॉगल्स देण्यात आले आम्हाला त्यांची सीट अरेंजमेंट वगैरे खूप छान होते छान एक्सपिरियन्स आला नंतर द्वारका माईचे दर्शन घेतले द्वारका माई इथे पण छान छोटासा चित्रपट दाखवला जातो आणि मग निघालो होतो आम्ही जी भारतातली सुंदर मंदिरं आहेत त्यांची यात्रा करण्यासाठी ह्या छोट्याशा आगगाडीत के प्रमुख यात्रा आपका स्वागत आहे आज हम उन अद्भुत मंदिरों का दर्शन करने जा रहे हैं जिनका निर्माण आज से सदियों पहले हमारे पूर्वजों ने किया था तो आइए इस यात्रा का प्रारंभ महानगरी मुंबई से करते हैं पूरे देश से यहाँ लोग आते हैं और ये नगरी किसी को नाराज नहीं करती गेटवे ऑफ यहाँ के जो प्रमुख मंदिर हैं, उनमें से एक है श्री गणेश जी का श्री सिद्धि विनायक मंदिर तो पहले दर्शन करते हैं श्री गणेश जी के और दर्शन करने के साथ ही साथ ले लेते हैं गणपति बापा का और ये देवता यहाँ आने वाले किसी भी श्रद्धालु को निराश नहीं करते और सबकी मनोकामना पूरी करते हैं मुंबई से अब सीधे चलते हैं गुजरात भगवान श्री कृष्ण का ये प्राचीन द्वारकाधीश मंदिर 2000 वर्षों से अधिक समय से यहाँ बसा हुआ है मान्यता ये है कि द्वारका नगरी में भगवान श्री कृष्ण का निवास ठीक इसी स्थान पर हुआ करता था गोमती नदी के किनारे बसे इस मंदिर के दो द्वार है मोक्ष द्वार और स्वर्ग द्वार चार धामों में से एक है ये द्वारकाधीश मंदिर साल यहाँ कृष्ण जन्म का उत्सव बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। केदारनाथ जी के केदारनाथ शिव जी का मंदिर है इसे खुद पांडवों ने बसाया था ऐसा माना जाता है आज का जो हरिद्वार हर साल केवल अक्षय तृतीया से कार्तिक पूर्णिमा तक यानी लगभग छह महीने खुले रहते हैं हिमालय के गढ़वाल क्षेत्र की पहाड़ियों में बसा बद्रीनाथ जी का मंदिर भी लगभग तीन हजार वर्ष पुराना है श्री बद्रीनाथ जी के सदियों से लाखों करोड़ों लोग आषाढ़ी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के दर्शन के लिए महाराष्ट्र के पंडितपुर पहुंचते हैं। आठ सौ साल पुराना ये मंदिर भक्त पुंडलिक की भक्ति का प्रमाण भी है और महाराष्ट्र की संत परंपरा का आधार भी है। महाराष्ट्र से अब सीधे चलते हैं जिंदा दिल पंजाब के स्वर्ण मंदिर में सिखों के चौथे गुरु श्री गुरु रामदास जी ने ये मंदिर पंद्रह में बनवाया था और 18वीं सदी में महाराजा रंजीत सिंह जी ने 750 किलो स्वर्ण अर्पण करके दरबार साहिब को सोने से सजाया था ये अकाल तख्त है और ये है गुरु ग्रंथ साहिब वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह हमारा अगला पड़ाव है पुरी का जगन्नाथ मंदिर जिसमें बसे हैं साक्षात भगवान श्री कृष्ण यानी जगन्नाथ बलभद्र ग्यारह सौ चौहत्तर में कलिंग देश के राजा अनंत वर्मा ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था और तब से भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा पूरे विश्व में विख्यात उनके मंदिर का ये एक हजार स्तंभों का दालान है 2500 वर्ष पुराने इस मंदिर हजार से भी अधिक भक्त आते हैं आंध्र प्रदेश के चित्तूर की ये पहाड़ियां हमें पहुंचाएंगी भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिर तिरुपति बालाजी के दर्शन के लिए 1700 साल पुराना ये मंदिर हमारे प्राचीनतम मंदिरों में से एक है इस मंदिर में संस्कृत तेलुगु तमिल और कन्नड़ भाषाओं में इतिहास बताने वाले 640 शिलालेख हैं और तो आइए यही वो सौ साल पुरानी शिरडी है हमारे साईं की